Hi guys, welcome to Super Quick Revision. Now this is lecture number 26, Budgetary Control. Now Budgetary Control is important from theory point of view. Uska jo theory lectures hai that you all are aware of. I'm just trying to say that particular thing as a recap ki Budgetary Control ke andar kya hota hai. Agar questions aaye to kaise type ke aa sakte hai. Top down approach kya hota hai, bottom up approach kya hota hai. Okay, again just remind you one thing. Whatever lectures you all are seeing, these are revisionary lectures. These are not alternate to so many questions that you all have done. I am just trying to do a recap of most of the things that you all have done. Okay. Taki on the last day, you can just try to see these lectures and you will be well aware of the concepts that you all have done in the class. Okay. So, don't only see this. See your books whereby we have done so many questions, please. Okay. So, budgetary control. Now, budgetary control, first of all, what are budgets that you all are aware? Sir, budgets are estimates for a certain period. Next year ke andar, next month ke andar, next 10 saal ke andar, next 5 saal ke andar, main kya karne wala hun? Mera jo planning hai, wo un cheezo ko hum log document karte hain, jisko hum log budgets bol dete hain. Obviously, budgets company kyo banata hai? One is accounting use. I would like to present, say, my accounts to my lenders, banks वगैरह. आप project के लिए loan लेने के लिए जाओगे तो bank आपको पूछेगा आप अपना next 5 साल का हमको profit and loss account और balance sheet बना के दो approximately. Okay, कि अगर आपका business चला आपका जो financials है वो कैसे लगेगा. So accounting use है. Second, planning है. Obviously it helps you to plan, like you know सब चीजें बेटा दिमाग में रख सकते हो, that is very good, God has given you brains. लेकिन भूल जाता है, that we all are well aware, right? So it is important that you try to write down many things. Sales कितना होगा, production कितना होगा, उसके लिए machines कितनी चाहिए, okay? It helps you to plan. अगर आप लोग budgets बनाओगे तो, suppose मेरे को लगता है demand इतना होगा, production इतना होगा, यार इतने workers की ज़रूरत पड़ेगी, आप arrange करो, workers हैं कि नहीं, arrange करो कि production के लिए material है कि नहीं, okay? Budgets बनाओगे, ये सब चीजें will start to come into your mind, so planning. Third, feedback control. Feedback control मतलब, at the end of the year, I try to find out, मैंने budgets क्या बनाए थे, और सच्चे के अंदर क्या हुआ, I would like to improve myself, what are my areas of weakness, what are my areas of strength, वो आपको वहां से पता चल जाता है, whenever we try to calculate variances at the end of the year, there is also called as trying to have a feedback control. Example, we teach you all, we all take a feedback from you, how good we all have performed. So feedbacks are always done at the end. Okay. Isi ka a slightly advanced version, feed forward control, whereby I try to plan in advance. Yaar, next year ke andar ye karenge, ye karenge, ye karenge. I would like to have controls taki future ke andar mere saath achha ho. Those are feed forward controls. Feedback helps you to find out jo kaam kiya achha kiya ke nahi. Feed forward control directly helps you in this particular case to control your future to some extent. Okay, in real life company uses a feedback system, that is lessons learned from the past to make its future slightly better. So in reality it is always a mixture system. Okay, it is not only feedback, only feed forward, it is mixture of both of them. Example, feed forward ka ek simple sa example might be the best example is your GPS system, right? Aap log ek route se dusre route roz jate ho for article ship. Okay, aaj idhar se idhar gaye, pata chala ye route achha nahi hai. So at the end of the day I thought, in this case, सर इस रूट से जाते हैं ना वो ट्रैफिक मिलता है सर. ओके, दिस इज फीडबैक. एक चीज हो गया, यू लर्नड अ लेसन. फीड फॉरवर्ड सिस्टम, फीड फॉरवर्ड सिस्टम, नेक्स्ट डे सुबह सबसे पहले जीपीएस ऑन किया और उसके बाद देखा किस रूट से जाऊं. सो इट इज फीड फॉरवर्ड सिस्टम. यू आर ट्राइंग टू सी लाइक यू नो इन एडवांस व्हाट विल बी हैपनिंग. ओके, आगे अप्रोचेस टू बजटिंग, टॉप डाउन बॉटम अप. टॉप डाउन, टॉप मैनेजमेंट मेक्स अ बजट, सेंस इट डाउन, sends it further down. Top budget is broken up, further broken up. तो यहाँ पे जो lower level managers होते हैं, उनका कुछ say नहीं होता है in making the budgets. उन लोग के ऊपर budgets थोप दिए जाते हैं. We try to tell them ये करने का, ये करने का, ये करने का, ये करने का है. इन budgets का एक advantage, ये budgets को
टाइम बहुत कम लगता है टू प्रिपेयर. डिसएडवांटेज इज दैट अल्टीमेटली बजट्स माइट बिकम अनअचीवेबल, क्योंकि बजट्स वो बंदे बना रहे हैं जिनको ग्राउंड लेवल पर क्या हो रहा है उनको नहीं पता चलता. ओके, देन यू हैव बॉटम अप. बॉटम अप का मतलब फंक्शनल बजट्स आर प्रिपेयर्ड. जो लोअर एंड ऑफ मैनेजमेंट है वो लोग पहले अपने बजट्स बनाते हैं, टॉप मैनेजमेंट को भेजते हैं, टॉप मैनेजमेंट उनको रिव्यू करता है, कुछ सजेशंस होते हैं तो नीचे आते हैं, फिर उसके बाद ये लोग अपना सजेशंस, ये सब कुछ चलता रहता है टिल द टाइम यू ट्राई टू हैव अ कंसेंसस. सच बजट्स आर यूजली बेटर, दीज ऑल्सो कॉल्ड एज पार्टिसिपेटिव बजट्स. और ये बजट्स के थ्रू हमेशा जो तुम्हारा परफॉर्मेंस होगा अच्छा होगा, क्योंकि टॉप मैनेजमेंट अगर कल को कुछ भी हुआ ना लोअर एंड को बोल सकता है यू एग्रीड टू दीज बजट्स, सो देयरफॉर यू शुड हैव अचीव्ड देम. इन बजट्स का एक डिसएडवांटेज इज ट्राइंग टू इंट्रोड्यूस बजट स्लैक. बजट स्लैक का मतलब क्या होता है? सपोज कोई एक डिपार्टमेंट है 1 करोड़ का सेल्स कर सकता था, उसने जानबूझ के बोला सर 50 करोड़ का ही सेल्स कर सकते हैं, वो 1 करोड़ का कर सकता था. सॉरी, एक कोई डिपार्टमेंट है जो 100 करोड़ का सेल्स कर सकता था, ठीक है, लेकिन उसने जानबूझ के 50 करोड़ का ही सेल्स बोला. सो समथिंग लाइक दिस, उस डिपार्टमेंट से पूछा गया कि तू कितने रुपीस का सेल्स करेगा, उसने बोला 50 करोड़. उसको मालूम था कि वो 100 करोड़ का सेल्स कर सकता है, ओके, लेकिन उसने बोला जानबूझ के 50 करोड़. मैनेजमेंट ने बोला एक काम करना, 50 करोड़ बहुत कम है, तू 60 करोड़ अचीव करने का ट्राई करना. ये तो 100 करोड़ भी कर सकता था, ओके, लेकिन इसने बोला चलो ठीक है सर आप बोलते हो तो मैं 60 करोड़ का रेवेन्यू का टारगेट मार लेता हूँ. ठीक है, साल खत्म हो गया, उसने 100 करोड़ का सेल्स अचीव कर दिया. एक्चुअली वो 100 करोड़ शुरू में ही कर सकता था, लेकिन उसने बजट के अंदर स्लैक डाल दिया. ओके, स्लैक मतलब उसने बजट से अंडरस्टेट किए. तो ऑटोमेटिकली एट द एंड ऑफ द ईयर कंपनी का ओनर क्या सोचेगा, क्या परफॉर्म करता है? 60 करोड़ का बजट दिया था, 100 करोड़ एक्चुअल के अंदर फैंटास्टिक वर्क डन, तो ऑटोमेटिकली एट दैट टाइम दे विल गेट हाई प्रमोशंस, ह्यूज बोनसेस. ओके, सो बी केयरफुल. उसका एक ही आंसर है, टॉप मैनेजमेंट को अक्कल होनी चाहिए कि बजट्स के अंदर स्लैकनेस ना इंक्लूड हो. ओके, वरना उन लोगों के लिए लॉस बहुत ज्यादा हो सकता है. ठीक है, नीड फॉर चेंजिंग द बजट्स ऑल्सो कॉल्ड एज फ्लेक्सिबल बजट्स. ये फ्लेक्सिबल बजट्स का मतलब क्या होता है? सपोज हम लोगों ने साल के शुरू में बजट्स बनाए थे, लेकिन बीच में कुछ अनयूजुअल हो गया. अनयूजुअल जब हो गया ना, देन इन दैट केस वो जो बजट्स फर्स्ट डे बनाए थे वो एप्लीकेबल ही नहीं है ऑन द लास्ट डे. सच बजट्स देन नीड टू बी रिवाइज ताकि इवेल्यूएशन प्रॉपर हो जाए. दीज आर कॉल्ड एज फ्लेक्सिबल बजट्स. एक एग्जाम्पल देता हूँ. सपोज इन दिस केस हम लोगों का एक ट्रांसपोर्टिंग कंपनी था, ठीक है, हमारे लिए ऑयल एक कॉस्ट था. हम लोगों ने साल के फर्स्ट डे पर जब ये बजट्स बनाए थे ना, तो इन दैट पर्टिकुलर केस हम लोगों ने सोचा था पेट्रोल का प्राइस 80 रुपीज़ पर लीटर होएगा. ठीक है, इस पूरे साल का एवरेज मारा था, 80 पर लीटर होगा, उसके हिसाब से बजट्स बनाए. साल के एंड में पता चला पेट्रोल का कॉस्ट हैज बिकम 150 रुपीज़ पर लीटर, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स विल कम नाउ. तो इन दैट केस कंपनी के पेट्रोल जो गवर्नमेंट है उसने पेट्रोल का प्राइस तो वो बढ़ा दिया ताकि एवरीबडी ट्राइज टू बाय इलेक्ट्रिक कार्स. तो जो बजट आपने फर्स्ट डे बनाया था वो तो 80 रुपीज़ पर लीटर के हिसाब से था, एक्चुअल के ना 150 रुपीज़ पर लीटर. क्या ये तुम्हारी गलती है पेट्रोल के प्राइसेस बढ़ गए? नहीं. तो ऑन द लास्ट डे यू विल रिवाइज योर बजट्स. व्हेन यू रिवाइज योर बजट्स, मार्क माय वर्ड्स, व्हेन यू रिवाइज योर बजट्स On the last day, I try to make my new budgets by thinking, अगर ये वाला इवेंट मेरे को शुरू से ही मालूम होता, शुरू से मतलब अगर मैं भगवान होता और अगर मेरे को साल के फर्स्ट डे पर ही पता चल जाता पेट्रोल का प्राइस विल बी 150 रुपीज़ पर लीटर, तो मेरा बजट कैसे लगता? दीज बजट्स आर कॉल्ड एज रिवाइज बजट्स, ऑल्सो पॉपुलरली कॉल्ड एज फ्लेक्सिबल बजट्स. याद रखना, हर केस के ना बजट्स नहीं रिवाइज करते बेटा, उन्हीं केसेस के अंदर करोगे जहां पे सम अनकंट्रोलेबल इवेंट हैज हैपेंड जो आपके हाथ के अंदर नहीं था. ठीक है, ऑन द लास्ट डे बजट्स आर रिवाइज्ड इफ मोस्ट इंपॉर्टेंट कंडीशंस एप्लीकेबल एट द टाइम ऑफ द बजट्स आर नॉट एप्लीकेबल एट द टाइम ऑफ एक्चुअल एंड सच कंडीशंस वर अनकंट्रोलेबल. ठीक है, और बजटरी कंट्रोल का प्लीज सारा का सारा केस स्टडीज, खासकर फीडबैक सिस्टम का, फीड कंट्रोल सिस्टम का, बियॉन्ड बजटिंग का जो थोड़ा सा एक बड़ा कंसेप्ट है, वो थियरी के अंदर बराबर से अच्छे तरीके से करके जाना. बजटरी कंट्रोल के अंदर मेनली आई एक्सपेक्ट अ केस स्टडी काइंड ऑफ अ क्वेश्चन और क्वेश्चंस ऑफ दीज टू टाइप्स जहाँ पे बजट्स नीड टू बी रिवाइज्ड ऑन द लास्ट डे. दैट इज समथिंग दैट इज इंपॉर्टेंट. ओके,
चलिए, दिस थिंग इज ऑल डन, बजटरी कंट्रोल इज डन. आई विल सी ऑल इन द नेक्स्ट लेक्चर इन द सीरीज ऑफ सुपर क्विक रिविजन. बाय गाइज, बाय.